गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। 14 अप्रैल का नज़ारा। ये सेब के बगीचे हमारे गांव में बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। अभी सब जगह फूल आ चुके हैं सेबों में और एकदम ग्रीनरी भी आ गई है, काफ़ी हरियाली हो गई है पहाड़ों में। आप देखते कि ये ब्राउन से ग्रीन हो चुका है। ये पहाड़ों के ऊपर बर्फ़ सुबह के समय बहुत ही अच्छी लगती है। ये चमक रही है और नीचे अभी धूप नहीं आई है।